साथ है नियाज खान और हम अभी पहुंच गए ट्रायल पाइप इस्लामाबाद। और अभी हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि ट्रायल पाइप पे इस ट्रैक पे जो लोग आते हैं सुबह और शाम तो इसके मज़े भी लेते हैं, हाइकिंग पे भी जाते हैं और बेहतरीन जो है ना सेहत बनाते हैं और एक हेल्दी हाइकिंग है ये। तो आइए आपको भी दिखाते हैं कि ट्रायल पाइप का जबरदस्त। ये वो जगह है जिधर लोग इस्लामाबाद के लोग इधर आते हैं या तो सुबह के टाइम या असर के नमाज के बाद आते हैं और हाइकिंग पे आ जाते हैं अपनी एक्सरसाइज के लिए और गुड हेल्थ के लिए। तो आप लोगों से भी मैं इल्तिजा करता हूँ कि आप लोग आए और हाइकिंग शुरू कर दें। अ गुड हेल्थ इज़ अ गुड वेल्थ।